मैं आज KLDS फीड फैक्ट्री करनाल हरियाणा में फीड बनवाने के लिए आया हूँ। जो गाय को हम देते हैं अपने सामने हम सारा फीड बनवाते हैं। ये सारी मिनरल मिक्सचर और ईस्ट सोडा नमक वगैरह और कैल्शियम की यहाँ पर व्यवस्था होती है। तोल के हम प्रधान के हिसाब से यहाँ डालते हैं। आज मैं पूरा भ्रमण कराता हूँ आपको 2 मिनट का। ये बैग लगे हुए हैं जिनमें मक्का है, सोया है और बिनोला है, मस्टर्ड है। ये सारी चीज़ें डालते हैं। ये सीरे का टैंक है यहाँ पर। ये इनका मिक्सचर प्लांट है और यहाँ ये टैबलेट इस तरह से बनती है। ये एक बड़ा सा पटा है जहाँ पर फीड की पैलेट आती हैं बन के, और ये पूरा फीड पहले मिक्स करके यहाँ को डालते हैं इस गड्ढे में को, और फिर ये ऊपर जाता है और फिर ये ग्राइंडर में जाता है। यहाँ पर जो ये बड़ी सी मोटर लगी हुई है ये यहाँ से निकल के और फिर ये इधर पहुँच जाता है जहाँ ये फीड फैक्ट्री में ये टैबलेट बन जाता है। यहाँ पर ये गर्म रहती है, 70 डिग्री के टेम्परेचर में यहाँ रहती हैं, और फिर ये पूरा जो है यहाँ से ये फैन लगे हुए हैं ठंडा होके, और फिर बैग में पैकिंग होती है। यही फीड हम अपने सामने बना हुआ अपनी गायों को खिलाते हैं। ये एक फैन है जो टैबलेट जो है ना ठंडी हो जाती है यहाँ पर, ताकि कट्टे में भरने के बाद ये टैबलेट पैलेट टूटे ना। ये एक बड़ा सा इनका है, आंवले की ग्राइंड करते हैं, और फिर ये भी जो है 400 ग्राम पर कुंटल का पड़ता है।